ब्रीफ करूँ तो करूँ इसका? चलो नहीं बस बंद। ये वापडा कट ऑफ कर दी है ना, तो हम डीजी चलाएंगे। इस जेह्ड़े फ्लो चार्ट के मुताबिक मैं नॉट क्लोज जेह्ड़े फ्लो चार्ट है ना अंदर सॉफ्टवेयर हाँ शकूर हाँ जनरेटर 2 का मैं ब्रेकर लगा रहा हूँ। ओके लग स्टार्ट नहीं हो रहा, उसने कहा कि पहले आप वो लगाओ। क्लोज कर रहा हूँ, करो करें जरा। करो। मैं उधर रूम में ही खड़ा हूँ। ये लिखा हुआ है ES70 नॉट इन रिमोट कंट्रोल। चेक करें उधर कोई ऑप्शन है रिमोट पे? रिमोट पे ही है यार। नहीं, वो जो पैनल है इधर ES70 ब्रेकर लगा हुआ है, वो रिमोट पे है कि नहीं है? अभी लगाओ। हो गया? हाँ लगाओ अभी। अभी जनरेटर में चला रहा हूँ। चलाओ। कमांड दी है साइन, कुछ हुआ है? नहीं हो जाएगा, वो हो जाएगा। क्या हुआ? कमांड तो सही हुई है इधर से। उधर सक्सेसफुल हुई है कमांड, उधर से देखो। उधर लिखा हुआ है पॉइंट आउटपुट 30 पॉइंट एक्शन 31 पॉइंट एक्शन हाँ हाँ स्टार्ट टू डीजल जनरेटर 350 पॉइंट एक्शन, ये लिखा हुआ है। ट्रांसफर इधर जाए ना तो फिजिकल चेक देखें।